वंदे मातरम। विद्या भारती संस्थान जयपुर प्रांत की गूगल क्लासरूम में आपका स्वागत है, अभिनंदन है। आज हम कक्षा तृतीय विषय हिंदी पाठ 8 पर आज का प्रकरण है गीत यहाँ खुशहाली के। ये कविता है। कविता के माध्यम से कवि भारतीय किसान और ग्रामीण जीवन का वर्णन करते हुए हमारे देश की संस्कृति और सभ्यता के बारे में हमें बताता है कि हमारा देश कृषि प्रधान देश है और हमारा देश युग युग से फावड़ा और कुदाली अर्थात मेहनत का, श्रम का पुजारी रहा है। तो सबसे पहले हम इस कविता का वाचन करते हैं। युग युग से हम रहे उपासक कहती और कुदाली के, हल की नोक लिए लिखते हम गीत यहाँ खुशहाली के। घुंघरू वाले बैलों के जब मिट्टी में के पांव तले, बहे पसीना तेज धूप में या बादल की छांव तले। दर्शन होते इंद्रधनुष के या संध्या की लाली के, हल्की नोक लिए लिखते हम गीत यहाँ खुशहाली के। कोयल मोर पपैये गाते श्याम गठा गहराती है, मधुर स्वरों में कोकिल कंठी भव्य गीत सुनाती है। वन बागों में झूले बंधते जब पेड़ों की डाली से, हल्की नोक लिए लिखते हम गीत यहाँ खुशहाली के। पर्वत पर से नदी उछलती मैदानों में आती है, हरियाली की चुनर धानी खेतों में लहराती है। मोती जैसे दाने हंसते हर गेहूं की पाली के, हल्की नोक लिए लिखते हम गीत यहाँ खुशहाली के। उत्पादन की अलग जगाती फसले सभी जवानों में, चौपालों पर झांझ मंजीरे बजते नए तरानों में। गली गली में उत्सव मनते होली और दिवाली के, हल्की नोक लिए लिखते हम गीत यहाँ खुशहाली के। हल्की नोक लिए लिखते हम गीत यहाँ खुशहाली के। ये कविता कवि ने बड़े हमारे भारत देश के किसान और ग्रामीण जीवन का वर्णन करते हुए बड़े रोचक रूप से लिखी है। तो हम इसका एक एक का अर्थ और भावार्थ समझेंगे। तो पहला है, युग युग से हम रहे उपासक गैती और कुदाली के, हल्की नोक लिए लिखते हम गीत यहाँ खुशहाली के। घुंघरू वाले बैलों के जब मिट्टी में के पांव तले, बहे पसीना तेज धूप में या बादल की छांव तले। तो प्रस्तुत कविता में कविता के माध्यम से कवि ने भारत की सभ्यता और संस्कृति का वर्णन करते हुए कहा है कि युग युग से हम रहे उपासक, कि हमारा भारत एक कृषि प्रधान देश है और इसलिए हम तो वर्षों से कुदाल और फावड़े के पुजारी रहे हैं। अर्थात हम हल्की नोक से धरती पर उसी के गीत लिखते हैं। जब हल्की नोक लिए लिखते हम गीत यहाँ खुशहाली के, जब हम खेतों में घुंघरू वाले बैलों के जब मिट्टी महके पांव तले, यानी हमारे खेतों में जब बैल चलते हैं उनके गले में घुंघरू बांधते हैं, तो वो बैलों के गले में बंधे घुंघरू की आवाज होती है। बहे पसीना तेज धूप में, चाहे तेज धूप हो या बादल की छांव हो, यानी तेज धूप हो या बादल की छांव हो, किसान का पसीना बहकर उस मिट्टी में मिल जाता है और उस मिट्टी में से पसीने की खुशबू आती है, मिट्टी में मिल जाता है और ये वो पसीना परिश्रम का है। उस पसीने से मिट्टी महक उठती है, मिट्टी महके पांव तले, उनके पसीनों से मिट्टी में, उनके पसीने मिट्टी में मिल जाते हैं और उन पसीनों से मिट्टी महक उठती है और पसीना उस मिट्टी में से खुशबू आती है। अगला है, दर्शन होते इंद्रधनुष के, यानी जब बरसात होती है तो आकाश में 7 रंगों का इंद्रधनुष दिखाई देती है
देता है। तो क्या कहता है कि दर्शन होते इंद्रधनुष के या संध्या की लाली के, हल्की नोक लिए लिखते हम गीत यहाँ खुशहाली के। तो कवि कहता है कि हमारे भारत के आसमान में शाम को लालिमा के साथ साथ इंद्रधनुष के दर्शन भी होते हैं। जब बरसात होकर रुक जाती है तो आसमान में इंद्रधनुष 7 रंगों का दिखाई देता है। तो भारत में आसमान में शाम के समय लालिमा, संध्या की लाली के समय यानी शाम के समय लालिमा के साथ साथ इंद्रधनुष के दर्शन भी होते हैं। उसे देखकर हम हल्की नोक से धरती पर खुशहाली के गीत लिखते हैं। कोयल मोर पपैये गाते, शाम गठा गहराती है, मधुर स्वरों में कोकिल कंठी बहु ये गीत सुनाती है। जब सावन का महीना आता है तो आसमान में उठने वाली बादलों की काली गठाओं को देखकर शाम गठा गहराती है। सावन के महीनों में आसमान में उठने वाली काली गठाओं को देखकर कोयल, मोर और पपैये गाने लगते हैं। मधुर स्वरों में कोकिल कंठी बहु ये गीत सुनाती है। और वहीं कोयल जैसी मधुर आवाज वाली घर की बहुओं के गीत भी सुनाई देते हैं। वहीं कोयल जैसी मधुर आवाज वाली घर की जो बहुएं हैं उनके गीत भी सुनाई देते हैं। आगे क्या है कि सावन के महीनों में और भी कुछ होता है। वन बागों में झूले बनते, जब पेड़ों की डाली से हल्की नोक लिए लिखते हम गीत यहाँ खुशहाली के। पर्वत पर से नदी उछलती मैदानों में आती है, हरियाली की चुनरदानी खेतों में लहराती है। कवि कहता है कि जब सावन का महीना आता है तो जब बागों में पेड़ों की डालियों पर झूले डाले जाते हैं और महिलाएं झूलती हुई सावन के गीत गाती हैं, तब हम हल्की नोक से धरती पर खुशी के गीत लिखते हैं। पर्वतों पर से नदी उछलती मैदानों में आती है। जब पहाड़ों पर के ऊपर से नदी उछलती हुई नदी मैदानों में आकर बहने लगती है, हरियाली की चुनरदानी खेतों में लहराती है, तब उस पानी से धरती हरी भरी हो जाती है, अर्थात खेत लहराने लगते हैं। ऐसा लगता है हरियाली की चुनरदानी खेतों में, ऐसा लगता है जैसा पूरा धरती ने हरे रंग की ओढ़नी ओढ़ ली हो। हरियाली की चुनरदानी यानी उन्होंने हरे रंग की चुनरी ओढ़नी ओढ़ ली हो। ऐसा लगता है कि धरती ने हरे रंग की ओढ़नी ओढ़ रखी है। अब आगे दूसरा है, मोती जैसे दाने हंसते हर गेहूं की बाली के, हल्की नोक लिए लिखते हैं गीत यहाँ खुशहाली के।